हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो गाइज, इस वाली वीडियो में मैं खेल रहा हूँ बिल्ड नाउ जीजी। और गाइज, मैं इस वीडियो में पहली बार खेला हूँ पीसी में, आप मानोगे नहीं। और आप पूरी वीडियो देखो और वीडियो को एंजॉय करो। सो गाइज, यहाँ पे हम लोग का एक मैच लग चुका है और बाकी इस बंदे से हम लोग एक बार टीम अप करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मानता है तो ठीक है, वरना फिर हम क्या भी कर सकते हैं। ओ नहीं मान रहा, मार दिया भाई। टीम अप करने के लिए भी नहीं मानता यार। तब से मैं इनसे बोल रहा हूँ टीम अप कर लो, टीम अप कर लो, कि नहीं, इन्हें टीम अप ही नहीं करना भाई। कोई बात नहीं, फिर से एक बार खेलते हैं और फटाफट से दूसरा मैच लगाते हैं। तो यहाँ पे मेरा आप लोग नेम भी देख लो, हाइपर बोल्ट है। मेरे मन में आते, शायद मैंने किसी से अभी तक तो कॉपी नहीं किया है नेम। अब हो सकता है कई बंदों का कि मान लो उनका भी नेम यही हो, लेकिन मैंने अभी तक तो ऐसा नहीं कॉपी किया हूँ। ओ भाई स्नाइपर ओके। अरे अरे मार दिया, कहाँ से मारा इसे? ओ भाई अच्छा प्लेयर है, देख भाई, जो इतना अच्छा और कोई मार नहीं पाता। एक बार तो विक्ट्री करनी होगी, वरना तो फिर भाई रहने दो। तभी एक बार विक्ट्री करते हैं। बाकी जल्दी से एक गेम लग जाए। और यहाँ पे गेम लग गया है, फटाफट से बंदूक हाथ में लेते हैं। ओ भाई ये लग इस बार तो विक्ट्री करनी है। इस बार तो भाई कुछ भी हो जाए, विक्ट्री तो करके रहनी है। अभी इसको गिराते हैं भाई नीचे। इसको तो मार ही रहना भाई इस बार। अरे भाई इतना तेज कहाँ से मारते हैं भाई? उधर मारा था इसने, इधर कैसे मार दिया? ओ समझ गया भाई, हैकर के अलावा और कोई हो नहीं सकता, क्योंकि उसने उधर साइड मारा था गोली और फटाफट से मुझको पता नहीं कहाँ से लग गई। तो भाई ये तो भाई चीटिंग है। ये फटाफट से दूसरा गेम भी लगा लेते हैं। गन लिया हाथ में और बाकी का दूंगा। ठीक है भाई, तू जा, फिर मैं जाने दूंगा। ओ भाई आहा क्या होगी? ओ अरे नहीं भाई यार, ये मेरे साथ ही क्यों होता है ऐसा यार? ये लगातार मारते गया और मैं मर भी गया यार। इसका रिलोड नहीं होता क्या भाई? एक बार तो जीतना पड़ेगा यार, नहीं तो ऐसा तो काम नहीं चलेगा यार। एक बार जीतना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक बार भी नहीं जीता फिर तो भाई रहने दो। अब जीतना पड़ेगा। फटाफट से बंदूक हाथ में। कहाँ पे भाई तू? जल्दी दिखा दे कहाँ पे। ना भाई अब नहीं चलेगा भाई। अब मुझको आ गया क्या गुस्सा। भाई ये भाई मुझसे ना हो पाएगा भाई। कैसे मारूं यार? ऐसा तो मार लेता हूँ, काफ़ी दिनों के बाद खेला हूँ ना, ये भी हो सकता है। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। मानता हूँ कि ये वीडियो काफ़ी छोटी है, लेकिन गाइज विक्ट्री भी तो नहीं हो रही है, ऐसे तो अपनी बेइज्जती करवा नहीं सकता। तो गाइज कोई बात नहीं, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। गाइज अगर आपको वाली वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने लाइक और शेयर कर ही दिया है तो सब्सक्राइब करने में क्या है? सब्सक्राइब का बटन रेड है, फटाफट से उसको दबा के ग्रे कर दीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।